everyone, Assalamualaikum. Welcome back to my channel. I hope you all are doing well and I am back with a new video. So आज की इस वीडियो में मैं बर्ड्स के लिए फूड फीडर बनाने वाली हूँ जो कि बहुत ही इजी होने वाला है। एंड मैं बस ये चाहती हूँ कि आप सब लोग इसे ट्राई करिएगा और आपके घर में या लाइक टेरेस में, बालकनी में, कुछ भी कहीं पे भी ट्री पे लगा दीजिएगा। बहुत सारे बर्ड्स आएंगे और उनको भी खाना मिल जाएगा तो बहुत अच्छा लगेगा ना। सो आई जस्ट वांट यू ऑल टू मेक दिस एंड या वीडियो के एंड तक देखते रहिएगा। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो इस वीडियो को एक लाइक करेगा और ऐसे वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेगा और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करेगा ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करता तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। और आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और ज़्यादा से शेयर करेगा। और मैं बस यही चाहती कि आप इसे ट्राई करिएगा। सो या आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं क्योंकि मैं वहाँ अपने चैनल के लेटेस्ट अपडेट देती रहती हूँ। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाइए फॉलो कीजिए। सो या चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।